हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपको स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास क्लास डी का पावर एम्पलीफायर एक बोर्ड रिपेयर होने के लिए है जो कि 2200 वाट का है। सबसे पहले इसे हम खोल लेते हैं। पार्ट 1 अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें बहुत सारे काफ़ी जो कंपोनेंट टूटे हुए हैं कुरियर से, जैसे आया फॉल्ट तो कुछ और था, फॉल्ट इसमें बन कुछ और गया। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये हमने बोर्ड ओपन कर लिया है। यहाँ पे जो फिजिकली पार्ट है, सबसे पहले तो वे सभी पार्ट लगाएंगे हम। और इसमें जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम कस्टमर ने कहा था कि सर इसकी ये प्रोटेक्शन मोड के अंदर है, मतलब प्रोटेक्शन रेड कलर की लाइट जल रही है। इसमें इसके कुछ कनेक्शन गलत हो गए थे, स्पीकर की जगह उसने वोल्टेज वगैरह दे दी थी, जैसे भी है काफ़ी सारी गलती कर दी थी उसने इसे चलाने में। तो दोस्तों इसे रिपेयर करेंगे कम्प्लीटली। देखना वीडियो को लास्ट तक देना। देखिए मेन चीज़ क्या है, इसके अंदर से दोस्तों आईसी के नंबर मिटा रखे हैं भाई, वो उनकी सेफ्टी है, उन्होंने भी अच्छी इसलिए मिटा रखी जिससे कि बोर्ड कॉपी ना हो, क्योंकि मेहनत कोई और करता है ले जाता है कोई और है, तो उसमें अच्छा नहीं लगता। तो इस उन्होंने एक आईसी के नंबर मिटा रखे, तो आईसी का नंबर कैसे निकालना है वो बताऊंगा, और आईसी कौन सा नंबर कहाँ लगाना है वो बताऊंगा। सबसे पहले जो फिजिकली यहाँ पे कैपेसिटर वगैरह टूटे हुए थे, ये वापसी में हम इसके ऐसे ही कैपेसिटर लगा रहे हैं। ठीक है, ये 160 वोल्ट सोमी के कैपेसिटर हैं। और दोस्तों दोनों तीनों कैपेसिटर लगा लेंगे, और इसमें जो आईसी के नंबर मिटे हुए हैं उस आईसी का नंबर बताएं, क्योंकि आईसी इसमें डेफिनेटली ख़राब है। कस्टमर कहना ये था कि इसमें से काफ़ी ज़्यादा गर्म हो रही थी आईसी, वो बहुत ही ज़्यादा ओवरहीट, उसने चलाया होगा जैसे भी है। तो बोर्ड कंडीशन ये है। अब दोस्तों इसमें इंडक्टर कोयल लगाएंगे। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, इसकी रेजिस्टेंस को भी सीधा कर देते हैं यहाँ पे। तो हमने रेजिस्टेंस भी सीधी कर दी है। अब रह गई हमारी इंडक्टर कोयल। इंडक्टर कोयल की पहले पिनों को साफ़ कर लेते हैं अच्छे से। और एक यहाँ पे दोस्तों हमारी 1K की रेजिस्टेंस भी है 5 वाट की, इसको भी लगा देते हैं यहाँ पे अच्छे से सेट करके। तो देखिए दोस्तों 1K की हमने रेजिस्टेंस भी सेट कर दी है यहाँ पे। ठीक है, अब आगे दोस्तों हमारे इंडक्टर कोयल की बारी। इंडक्टर कोयल की लैग को साफ़ करते हैं पहले दोस्तों जो है ना, हम सारे वो पार्ट लगाने हैं जो फिजिकली डैमेज हमारे कुरियर से टूट टाट के आए हैं, जैसे भी है वही टूटे हुए मिले हैं। तो पहले हम वो इसमें वो लगा रहे हैं। दोस्तों ये हमारे पास कुरियर से आया था। अगर आप भी कोई रिपेयर करना चाहते तो पहले मेल कर लेना और हमें जवाब कर लेना, कंप्लीट क्लियर कर लेना जब आप हमारे पास भेजें। तो हमने इस वायर को दोस्तों यहाँ पे इस तरह से निकाल दिया। सिर्फ 1 टन हमने कम किया है, वो भी आधा टन कम हुआ, कोई दिक्कत नहीं है इतने में। तो यहाँ पे दोस्तों स्क्रैच करके इसकी एक कोयल लगा लेंगे, इसके अंदर ही पड़ी हुई थी। काफ़ी अच्छे से स्क्रैच करा हमने, सफ़ा करा, और इस कोयल को यहाँ पर बैठा लेंगे। इंडक्टर कोयल है दोस्तों, जिससे कि हमारे मॉसफेट पे डायरेक्ट फ्रिक्वेंसी का लोड ना पड़े। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हम इसे यहाँ पे लगा लेते हैं। 1 हेनरी का काम करता है, मैं बता दूंगा वो चीज़ बाद में। तो दोस्तों इसको यहाँ पे अच्छे से लगा देते हैं। कोयल को सोल्डरिंग जमा के रखनी है आपको, आयरन एकदम बढ़िया तरीके से गर्म होना चाहिए, और यहाँ पे एक्स्ट्रा लैग इसे कट कर लेंगे। अब फाइनली दोस्तों जितने भी इसमें कंपोनेंट थे वो हमारे कंपोनेंट लग चुके हैं, जो हमारे भाई टूटे हुए थे। ठीक है, इसके बाद में दोस्तों हमें करना है बोर्ड को टेस्ट। बोर्ड को टेस्ट करने के लिए सबसे पहले इसके अंदर सभी वोल्टेज वगैरह देने होंगे। कहाँ पे कितनी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट है वही है दोस्तों, इसमें 80 0 80, 50 0 50, 60 0 60 दे सकते हो। टेस्टिंग के लिए कोई दिक्कत नहीं है। वैसे 90 0 90 कह रखी है, लेकिन सही नहीं है 90 0 90। 75 0 75 इसमें बहुत बेस्ट है। तो चलिए दोस्तों इसे करते हैं अब टेस्ट। यहाँ पे जब भी आप बोर्ड को टेस्ट करें तो नीचे से सफाई ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी, क्योंकि अगर कोई भी कंपोनेंट वगैरह टच रह गया इसमें या कहीं पे सोल्डर टच रह गया तो बोर्ड फिर से ख़राब हो सकता है। तो अब दोस्तों सबसे पहले इसके अंदर वोल्टेज देने की, यहाँ पे माइनस+ की सप्लाई है, और ग्राउंड इसको ऊपर की तरफ है, स्पीकर जहाँ पे स्पीकर आउट लिखा हुआ है। तो ये पॉइंट सारा ग्राउंड है। और दोस्तों इसमें अंदर दोस्तों +12 वोल्टेज और ग्राउंड भी देना होता है, और 0-12 की लाइन भी देनी पड़ती है। दोस्तों यदि हमने यहाँ पे 0-12 की लाइन, जिधर रिले लगी हुई है 0-12, सिर्फ 0-12, उसमें निगेटिव पॉजिटिव नहीं देना। वैसे इच्छा है आपकी, लेकिन दोस्तों 0-12 हम जो ट्रांसफार्मर से सीधी आती है वो हमने लगा दी है। अब दोस्तों इसमें लगाएंगे हम 0-12 +- और फिर लगाएंगे दोस्तों इसमें मेन ये जो 3 तार ले रहा हूँ मैं, ब्लैक, रेड और वाइट, ये हमारी दोस्तों 55 0 55 की सप्लाई है मेरे पास, मैं उसमें से लगा रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पे निगेटिव लगा दिया और ऊपर पॉजिटिव, और यहाँ पे 0 पॉइंट लगा दिया, जो कि वाइट वाला मेरा 0 पॉइंट है। मैं टेस्ट करा के दिखा दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अब दोस्तों हमें इसके अंदर देनी होगी 0-12 की +- सप्लाई। तो 0-12 की +- सप्लाई ले, ब्राउन वाली प्लस है और ब्लैक वाला हमारा माइनस है। तो हमने इसके अंदर अब ये सप्लाई कनेक्शन कर दिया है। अब करते हैं इसको ऑन बोर्ड को।
तो यहाँ पे स्विच को कर देते हैं ऑन हम, तो हमने बोर्ड को स्विच ऑन कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो साइड रिले के बराबर में रेड इंडिकेटर आ रहा है प्रोटेक्शन मोड। ये 5 से 7 सेकंड में दोस्तों ग्रीन हो जाना चाहिए था, तो इसके अंदर ये मेन प्रॉब्लम है। और हमारी जो दोस्तों एक्टिवेट की लाइट जो जलती है ऊपर आईसी के पास, वो भी नहीं जल रही है। जो हमारी दोस्तों गेन जाती है, मतलब एक सिग्नल जाता है मॉसफेट को, इसमें मॉसफेट लगे होते हैं, क्लास डी में मॉसफेट यूज़ होते हैं। तो दोस्तों इसमें एन चैनल के मॉसफेट है तीनों, दो IRF 260। तो यहाँ पे दोस्तों प्रोटेक्शन मोड के अंदर ही है। और ये आईसी जो है ये हीट हो रही है, ये आईसी बहुत ज़्यादा हीट हो रही है। मैं तो हाथ लगा रहा हूँ, लेकिन आप ऐसी कोशिश ना करें जब ज़्यादा ओवर हीट हो रही हो। तो दोस्तों अब चेक करेंगे, सेट को हमने ऑफ कर दिया है। तो सबसे पहले मॉसफेट को चेक करेंगे, क्योंकि प्रोटेक्शन मोड में कब जाता है। देखिए पहले आपको वोल्टेज दिखा देता हूँ मैं। ग्राउंड से पहले हमें जो गेट ड्रेन सोर्स है, इसके गेट ड्रेन सोर्स जो है तीनों पे दोस्तों वोल्टेज चेक करनी है। तो देखिए गेट पे मिल रही है जो कि गलत है, ड्रेन पे मिल रही है, सोर्स पे मिल रही है। जो आपके मॉसफेट है देखिए गेट पे तो दोस्तों सिग्नल नहीं मिलना चाहिए, मतलब वोल्टेज नहीं मिलनी थी, चलती थी डायरेक्ट। और ड्रेन पे मान सकते थे दोस्तों, और अगर ड्रेन पाते तो सोर्स पे नहीं आनी चाहिए, अगर सोर्स पाते तो ड्रेन पे नहीं आनी चाहिए। अब इसमें क्या है, तीनों पे ही वोल्टेज आ रही है, तीनों ही दोस्तों आउटपुट कर रही है डीसी। अब यहाँ पे एक कंडीशन बननी है, तीनों में ही देखिए पहले मैं वोल्टेज दिखाता हूँ, माइनस के 54, देखिए ग्राउंड से दिखा रहा हूँ, और यहाँ पे प्लस के 54। तो वोल्टेज तो बिल्कुल ओके आ रही है, हमने दोस्तों सही दे रखी है। अब यहाँ पे आउटपुट में डीसी जा रही है, और इसमें दोस्तों कोई शॉर्टिंग वैसे नहीं दिखा रहा, जैसे कि ऐसे शॉर्टिंग दिखाता है कि भाई हमने इसमें तार लगाए और हमारा बल्ब ग्लो रहा है, ऐसी शॉर्टिंग नहीं है। तो इसका मतलब दोस्तों मॉसफेट तो हमारे ठीक है, मॉसफेट से हमारा कोई मतलब नहीं है इसका। अगर वो शॉर्ट हो जाते तो दोस्तों मॉसफेट खराब हो जाते हैं। तो देखिए मेन पावर सप्लाई जो हमने निकाल के सिर्फ हमने 012 की सप्लाई दी है, तो यहाँ पे एक्टिवेट की लाइट आ रही है, देख सकते हो एक्टिवेट की लाइट, मतलब जो प्रोटेक्शन से मोड नॉर्मल में आता है वो आ रही है। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, इसके ड्राइवर सेक्शन में फॉल्ट है, ठीक है भाई। अगर हमारे शॉर्टिंग दिखाता तो मॉसफेट में फॉल्ट है, अगर शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा, आउटपुट में डायरेक्ट डीसी आ रही है और जैसे हम दे रहे हैं, तो दोस्तों हमारा जो फॉल्ट है इसके अंदर ड्राइवर सेक्शन का है। देखिए वापस से सप्लाई दे रहा हूँ, देखिए प्लस लगा, माइनस लगाते ही तुरंत ही रेड कलर हो गया, प्रोटेक्शन मोड में आ गया। और देखिए यहाँ पे ग्राउंड आ गया, ये देखिए ग्राउंड लगा दे, ग्राउंड को लगाते ही एक्टिवेशन की लाइट भी चली गई, एक्टिवेट की। तो दोस्तों इसके जो प्रॉब्लम है वो ड्राइवर सेक्शन के अंदर प्रॉब्लम है। तो ऐसे पता लगाते हैं फॉल्ट का, ठीक है ना। अगर आउटपुट में भी डीसी जा रही है और कोई शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा सीरीज बल्ब में, तो इसका मतलब है दोस्तों हमारा ड्राइवर सेक्शन में फॉल्ट है। अगर आउटपुट में डीसी भी जा रही है और शॉर्टिंग भी दिखा रहा है, तो हमारा दोस्तों मेन ट्रांजिस्टर या मॉसफेट जो है वो शॉर्ट है। तो दोस्तों आउटपुट में डीसी तो जा रही है लेकिन शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, तो इसका मतलब क्या होगा, जो इसको ड्राइव कराने के लिए जो आईसी और छोटे ट्रांजिस्टर लगे हैं वो खराब हो चुके हैं। तो अब हमने दोस्तों एक ये कंफर्म पता लगा लिया कि प्रॉब्लम वहाँ पे है। अब करेंगे टेस्ट, अब करेंगे इसको रिपेयर। कंप्लीट देखना वीडियो को, ये मान लो मजा आ जाए। क्लास डी एम्पलीफायर बोर्ड हर कोई रिपेयर नहीं कर पाता है। चलिए अब इधर की तरफ से आ जाते हैं। सबसे पहले इन चारों मॉसफेट को चेक करते हैं। मॉसफेट को चेक करने का तरीका है ड्रेन टू सोर्स, बीच वाली से तीसरी नंबर, और गेट भी चेक कर सकते हैं। देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, जैसे 200-400 रीडिंग आनी चाहिए थी शॉर्टिंग पे, तो दोस्तों कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। ड्रेन टू सोर्स, ठीक है ना, ड्रेन टू सोर्स मेगा ओम किलो ओम्स में रीडिंग आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए मैं गेट टू ड्रेन, ड्रेन टू सोर्स इस पे दिखा रहा है एक बार, ये देखिए पर बढ़ती जा रही है इस पर, ठीक है ना, रुक नहीं रही है, बढ़ती जा रही है। तो इसका मतलब ये ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए बढ़ती जा रही है, किलो ओम्स में और मेगा ओम में बढ़ती जा रही है। तो अगर ये ओम्स में रहता और 300-400 से नीचे रहता तो हम ख़राब मान लेते हैं। तो चारों मॉसफेट आपको ऐसे चेक करने, देखिए बढ़ते जा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है ना चारों मॉसफेट हमारे बढ़िया हैं, कोई दिक्कत नहीं है, देख सकते हो सही तरीके से अब आपको दिख जाएगा। ये ऑटोमेटिक है, कंटिन्यूटी मोड पर अपने आप चला है। तो कंटिन्यूटी मोड पे अगर आप 300-400 रीडिंग नीचे आ रही है, यानी पिन नंबर 2 और 3 पे, तो समझिए आपका मॉसफेट शॉर्ट हो चुका है। अगर दोस्तों एक तरफ से आ रही है एक तरफ से नहीं आ रही तो ठीक है, बीच में दोस्तों निगेटिव रहेगा, और सोर्स वाली पिन जो है लास्ट वाली उस पर रेड रहेगा। तो हमारी दोस्तों 400-500 के ऊपर रीडिंग आनी चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों एक डायोड पे 47 ओम्स रीडिंग दिखा रहा है, तो जो कि इसके बराबर में हमारा एक 47 ओम्स की रेजिस्टेंस लगी है, जो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारी ये ओके है। उसके बाद एक और यहाँ पे डायोड लगा है, ये भी 47 ओम है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे दोस्तों एक BD 139 और एक BD 140, ठीक है ना, यहाँ पे BD 139 और BD 140 लगा हुआ है। तो इस ट्रांजिस्टर को हमने अगर चेक करें तो 5 ओम्स के आसपास रीडिंग दिखा रहा है।
दूसरे ट्रांजिस्टर को चेक करें जो कि दोस्तों MJE 340 जहाँ पे लिखा हुआ है बोर्ड पे, तो वहाँ पे BD 139 लगा हुआ है, जो कि दोस्तों आपका एक NPN वो है हमारा ट्रांजिस्टर, ठीक है ना, NPN ट्रांजिस्टर है BD 139। तो पहले क्या करते हैं हम दोस्तों, इन IC को निकाल देते हैं। अगर किसी वजह से इनमें शॉर्टिंग होगी तो भी हमारे दोस्तों शॉर्टिंग दिखा सकता है। तो दोस्तों दोनों IC को निकाल कर हम एक तरफ रख देते हैं। पहले फिर से ट्रांजिस्टर को चेक करेंगे, एक NPN ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, एक PNP ट्रांजिस्टर है। तो फिर जो अगला है दोस्तों MJE 350 नंबर डाला हुआ है जिसपे, वहाँ पे लगा है BD 140 जो कि दोस्तों PNP ट्रांजिस्टर है। फिर इस पे भी बीप का साउंड आ रहा है, 4-5 ओम आ रहे हैं। ये देखते हैं 370 आ रहा है, ये भी गलत है। इस पे भी 370 आ रहा है, ये भी गलत है। तो दोस्तों हम क्या है, IC को वापसी ऐसी लगा देंगे। IC से हमारा कोई इसमें अभी शॉर्टिंग ऐसी नहीं है, क्योंकि हमने IC को ओपन करके देख लिया, तो IC से कोई मैटर नहीं है, फिर भी वही रीडिंग आ रही है। तो क्या करते हैं, हम एक बार इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकालते हैं, जो कि BD 139 NPN ट्रांजिस्टर है, जो कि MJE 340 की जगह लगा हुआ है, ठीक है। ये ड्राइवर सेक्शन के ट्रांजिस्टर हैं दोस्तों, खराब हो ही जाते हैं। तो हम इसको ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल रहे हैं। तो अभी इसको चेक करेंगे, अगर इसमें शॉर्टिंग नहीं हुई तो दोस्तों इसको जो सप्लाई दे रहा है दोस्तों, जो कि हमारा 4148 डायोड होता है, वो भी शॉर्ट हो सकता है। तो देखिए दोस्तों इस पर कोई शॉर्टिंग नहीं है। एमीटर बेस कलेक्टर, तो इस पर हमारी कोई शॉर्टिंग नहीं है। तो ये तो हमारा ठीक है। अगले वाले को निकाल के चेक करेंगे, उस पर शॉर्टिंग दिखा रहा था, इसमें मेगा ओम में रीडिंग आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा ट्रांजिस्टर बिल्कुल ठीक है, इससे हमारा कोई रूल नहीं है कि ख़राब हो गया है, ठीक है। ये हमारा ट्रांजिस्टर ठीक है। अगला ट्रांजिस्टर चेक करते हैं निकाल के, क्योंकि ये एक यहाँ पे जेनर डायोड भी लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जेनर डायोड भी है, उसको भी चेक करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, इन तीनों ट्रांजिस्टरों में से भी बाहर निकाल के देखेंगे, एक जेनर डायोड और यहाँ पे है। तो 4148 दोस्तों इसका वो होता है हमारा, इसको वोल्टेज देने के लिए यहाँ पे ट्रांजिस्टर शॉर्ट दिखा रहा है, सॉरी जेनर डायोड शॉर्ट दिखा रहा है। तो ये 1 ओम 1.5 ओम के आसपास रीडिंग दिखा रहा है। एक तरफ से इसकी लैग निकालते हैं, तो इसकी यहाँ से एक तरफ से लैग निकालते हैं। तो हमने दोस्तों एक तरफ से इसकी लैग निकाल दी। अब चेक करते हैं, तो 1 ओम दिखा रहा है, देखिए ये गलत है। ये फॉरवर्ड में दोस्तों दिखाता 400-500, ये फॉरवर्ड रिवर्स दोनों में दिखा रहा है, देखिए ये देखिए फॉरवर्ड और रिवर्स दोनों तरफ से पलट के 1.5 ओम आ रहे हैं, ये गलत है। तो इस डायोड को हम यहाँ से बाहर निकाल देंगे। जेनर डायोड 4148 दोस्तों नॉर्मल डायोड की तरह ही होता है, बस ये थोड़ा सा इसमें जो आपका DC प्रवाह होता है ना, वो थोड़ा बहुत अच्छा होता है डायोड से। तो हमने ये जेनर डायोड बाहर निकाल दिया है, ठीक है। अब दोस्तों ये तीनों ट्रांजिस्टर, इनकी शॉर्टिंग चेक कर लेते हैं। अगला जो हमारा अगला जेनर डायोड है ये ठीक है, ये देखिए ठीक है। 459 जो आ रहा है ना, ये इसकी यहाँ पे एक वो लगी है रेजिस्टेंस। तो अगला ट्रांजिस्टर चेक करते हैं, तो देखिए 5 ओम दिखा रहा है। एक बार IC को निकाल देते हैं यहाँ से, फिर से चेक करेंगे। दोस्तों ये तरीके होते हैं क्लास D एम्पलीफायर को रिपेयर करने के। पहले सभी ट्रांजिस्टर चेक करने होते हैं, जेनर डायोड चेक करने होते हैं, फिर IC। तो देखिए 5 ओम फिर भी दिखा रहा है। तो दोस्तों इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल देते हैं, जो कि BD 140 ट्रांजिस्टर है दोस्तों, यहाँ पे लगा हुआ है MJE 350 की जगह। तो इसको यहाँ से बाहर निकालते हैं जल्दी से। ये फुल शॉर्टिंग दिखा रहे हैं, यहाँ पे हल्का सा पेस्ट लगाते हैं और ये हमने दोस्तों बाहर निकाल दिया। तो अब दोस्तों इसको चेक कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं चेक करके। तो इसको यहाँ पे चेक कर लेते हैं, इसको देखिए, ये देखिए 5 ओम 6 ओम के आसपास दिखा रहा है, फुल शॉर्ट है। तो दोस्तों इसको हम नया लगाएंगे, देखिए अलट पलट के किसी तरह से भी चेक करने हैं। तो ये दोस्तों फुल शॉर्ट है हमारा। बेस टू कलेक्टर, बेस टू एमीटर हमें टेस्ट करना होता है। तो हमारा फुल शॉर्ट है, इसका नंबर है BD 140, ठीक है, जो कि दोस्तों PNP ट्रांजिस्टर है, जो कि दोस्तों यहाँ पे MJE 350 की जगह लगा हुआ है। तो ठीक है, कोई बात नहीं, ये ख़राब हो चुका है। अगले चेक करते हैं, बाद में लगाएंगे इन्हें सभी को। पहले स्टेप बाय स्टेप जो ख़राब है वो निकाल रहे हैं। तो 370 ओम दिखा रहा है इसकी पिन नंबर 1 और 3 पे। और देखिए दोस्तों अगला वाला चेक करते हैं। अगले वाले ये भी 370-71 दिखा रहा है, ये देखिए, मतलब कैसे भी, एक बार सीधे भी उल्टे भी है दोनों तरफ से। तो दोस्तों इन ट्रांजिस्टर को भी बाहर निकाल लेते हैं हम, जो ये फुल शॉर्टिंग दिखा रहे हैं। ये देखिए 372, 371 बीच वाली से सही है।
और ये देखिए 370 के आसपास दिखा रहे हैं, जबकि इसके साथ कोई रेजिस्टेंस ऐसी नहीं लगी हुई है जो कि इतने ओम्स में हो। तो दोस्तों इसलिए हम इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकालते हैं यहाँ पे हल्का सा पेस्ट लगा के। मैंने आपको दोस्तों एक चीज़ पहले ही बता दी है कि यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है MJE 340 की जगह BD 139 लगा हुआ है, और MJE 350 की जगह BD 140 लगा हुआ है। अब जो 140 है दोस्तों इसका इंडक्टर की तरफ को मुँह है, और जो हमारा BD 139 है दोस्तों उसका बाहर की तरफ को मुँह है। ये चीज़ याद रखना। अगर ये मैं आपकी भाषा में समझा रहा हूँ, वरना दोस्तों मैं अगर आपको मैकेनिकल रूप में समझाने लगा तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा और आप समझ नहीं पाओगे। तो दोस्तों हमने ये ट्रांजिस्टर बाहर निकाल दिया है यहाँ से। अब इसको यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये 1 और 3 पे चेक करते हैं रीडिंग क्या आती है। 1 और 3 पे देखिए 384 या 80 के आसपास मिल रही है। फिर पलट के देखते हैं, फिर भी यही मिल रही है। तो ये फुल, ये हमारा हाफ शॉर्ट है, लीकेज है। तो इसको यहाँ पे दोस्तों हम हटा देंगे। ठीक है जी, हमारा ये ट्रांजिस्टर चेक कर लिया, ये भी ख़राब है हमारा। तो सिर्फ एक ट्रांजिस्टर रहेगा यहाँ पे, ये हमारा ठीक दिखा रहा था, कोई बात नहीं। अब हमने दोस्तों यहाँ पे BD 139 और 40 की यहाँ पे एक डब्बी ली है 2। तो जौन सा जहाँ है वो लगाएंगे। ठीक है, मैं बता दे रहा हूँ फिर से। MJE 340 जो है दोस्तों एक NPN ट्रांजिस्टर, जो कि आप दोस्तों BD 139 आप आराम से लगा सकते हैं। MJE 350 जो है जो दोस्तों आपका एक PNP ट्रांजिस्टर है, जो कि दोस्तों आप BD 140 आराम से लगा सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपको मैंने आपको बता दिया कि कौन सा ट्रांजिस्टर कहाँ लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आपको बहुत ध्यान से और समझ के लगानी है। तो हमने ये ट्रांजिस्टर दोस्तों अच्छे से लगा दिया है। अब दोस्तों आगे के 2 ट्रांजिस्टर लगाते हैं। ठीक है, ये हमने यहाँ पे लिया BD 139 जो कि MJE 340 की जगह लगेगा, और इसका जो दोस्तों मुँह रहेगा वो IC की तरफ रहेगा। ठीक है ना, देख सकते हो इसका जो मुँह है IC की तरफ रहेगा। वैसे अगर आपके यहाँ पे ट्रांजिस्टर का भी नंबर मिटा हुआ होता तो भी आप दोस्तों इसकी जगह परफेक्ट नंबर लगा सकते थे। उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है कि अगर किसी वजह से कोई ट्रांजिस्टर सारे निकाल लेता है तो उसकी जगह कैसा नंबर का कौन सा लगा सकते हैं। तो वो वीडियो हमने बना रखी है, हमारे चैनल पे जाके देख सकते हो। कैलकुलेशन समझा रखी है बहुत अच्छे से, तो वो चीज़ आपको खुद देख लेनी है। तो यहाँ पे हमने दोस्तों BD 139 लगा लिया है, जो कि MJE 340 की जगह लगा हुआ था। फिर अगला ट्रांजिस्टर है दोस्तों BD 140 MJE 350 की जगह, जो कि एक PNP ट्रांजिस्टर है। तो इसको दोस्तों लगा देंगे, इंडक्टर की तरफ इसका नंबर रख देंगे। ये हमने यहाँ पे सेट बिठा दिया है। ठीक है जी, शुक्र है कि इसका मेन मॉसफेट जो है वो ख़राब नहीं है, क्योंकि काफ़ी महंगे आते हुए। तो ये हमने दोस्तों इधर से यहाँ पलट दिया और इसकी अभी कट करके सोल्डिंग कर देते हैं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखा करो, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होती है हमारी, क्योंकि हम दोस्तों सबसे अलग बनाते हैं बिल्कुल बढ़िया तरीके से। ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे एक सारी कटिंग कर दी है। अब इनकी कर देते हैं सोल्डरिंग। ठीक है, अगर हम दोस्तों क्या करते हैं, ये हम चेक ना करते, हमें लगता है कि IC गर्म हो रही है, हीट हो रही है, हम सीधा IC बदल देते तो फिर उड़ती। ठीक है ना, या हम सिर्फ ट्रांजिस्टर बदल देते, IC ना बदलते फिर उड़ती, मतलब दिक्कत बनती रहती। तो पहले ये जो है ना छोटी छोटी चीज़ें चेक कर लेनी पड़ती हैं, क्योंकि रीजन प्रोटेक्शन मोड में जब भी जाता है ड्राइवर सेक्शन में फॉल्ट हो या हमारा मेन एम्पलीफायर सेक्शन में। तो यहाँ से दोस्तों हमारे सभी ट्रांजिस्टर चेक हो चुके हैं, ये तो सब ठीक है। अब दोस्तों इधर का जो ट्रांजिस्टर था ये वाला बचा हुआ था, इसको चेक कर लेते हैं। देखिए 3.9 मेगा ओम में आ रही है रीडिंग। इसको इधर से पलटते हैं तो भी मेगा ओम में आ रही है, सही है। ठीक है ना, ये सही है। ये वाला ट्रांजिस्टर जो हमने छोड़ा था ये सही है। बाकी हमने सारे ट्रांजिस्टर इसमें बदल ही दिए हैं जो आपके सामने थे। अब यहाँ पे एक ओरिजिनल डायोड है, ये भी ठीक है। 460 ओम की तो रेजिस्टेंस लगी हुई इसके पैरेलल में, और इतनी ही रीडिंग आ रही है, सही है। तो दोस्तों हमने जो है सारे ट्रांजिस्टर बदल दिए जो ख़राब थे। अब हमें यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ रह गई थी, एक जिनर डायोड पे हमें डाउट लग रहा था, जिस पे 470 आ रहा था दोनों तरफ से। तो हम इसको दोस्तों एक साइड से ओपन करके एक बार टेस्ट कर लेंगे कन्फर्मेशन के लिए। तो हमने कन्फर्म करने के लिए उस डायोड की, मतलब जो हमारा जिनर डायोड है यहाँ पे, इसको निकाला है। तो देखिए दोस्तों, एक तरफ से रीडिंग आ रही है और एक तरफ से नहीं आ रही है। ठीक है ना, एक तरफ से आ जा रही है, एक तरफ से नहीं आ रही है। तो बिल्कुल सही है ये 4148 डायोड। इसको वापसी लगा देते हैं ऐसे ही।
तो ये हमारा जिनर डायोड बिल्कुल ओके है। एक तरफ से आ जा रही थी रीडिंग, एक तरफ से नहीं आ रही थी, तो इसको यहाँ पे सोल्डर कर लेंगे वापसी। तो अभी हमारा कंफर्मेशन के लिए तैयार है कि ये बिल्कुल बोर्ड ठीक है। अब यहाँ पे जो जिनर डायोड हमने हटाया था उसको वापसी लगाएंगे, क्योंकि अगर हमने जिनर डायोड नहीं लगाया तो इसके एक चैनल की दोस्तों सप्लाई नहीं बनेगी, फिर से फॉल्ट बन सकता है फॉल्ट। तो दोस्तों यहाँ पे एक डायोड भी लगा हुआ है छोटा सा दोस्तों, स्कॉटी डायोड। तो इसको हम एक बार बीप साउंड पे चेक कर लेंगे कंटिन्यूटी मोड पे, ये शॉर्ट वगैरह तो नहीं हुआ है। तो ये देखिए शॉर्टिंग नहीं है इसकी, में पलट के देखते हैं। ये देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, क्लोम्स में रीडिंग आ रही है, ओके है। तो यहाँ पे हमारे सब कुछ क्लियर है। छोटा वाला ट्रांजिस्टर चेक कर लेना है इनपुट सेक्शन पे, किसी ने कोई इनपुट पे सप्लाई वगैरह तो नहीं दे दी है। तो ये भी क्लोम्स में रीडिंग, ये भी सही है। और यहाँ पे हम मॉसफेट को दोबारा चेक कर लेते हैं। ड्रेन टू सोर्स देखिए शॉर्टिंग नहीं है। मैं सीधा कंटिन्यूटी मोड पे ले जाता हूँ इसको, ये देखिए ये कंटिन्यूटी मोड पे लेगा डायोड रेंज पे। ये देखिए गेट टू ड्रेन कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, और ड्रेन टू सोर्स ये देखिए। अब करते हैं ड्रेन टू सोर्स, जो चेक करना चाहिए 412-13 सही है। ड्रेन टू सोर्स 400 कुछ, ड्रेन टू सोर्स 410, ड्रेन टू सोर्स 418, मतलब अप्रोक्स सेम है। तो ये चारों मॉसफेट हमारे ओके हैं ड्रेन टू सोर्स। और गेट पे भी चेक करें तो कोई भी शॉर्टिंग नहीं आ रही है। तो हमारे जो मॉसफेट हैं बिल्कुल ओके हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो मॉसफेट में हमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, मॉसफेट बिल्कुल ओके हैं। तो अब दोस्तों जो हमारा एक जिनर डायोड हमने हटाया था, उस जिनर डायोड को वापसी लगाएंगे और इसमें सप्लाई देंगे, इसका साउंड टेस्ट करेंगे, इसे चला के देखेंगे। तो यहाँ पे जो जिनर डायोड था उसको लगाएंगे वापसी। अब दोस्तों यहाँ पे ये ट्रांजिस्टर जैसे फूके तो सीधी सी बात है आईसी हमारी डेफिनेटली ख़राब हुई है, क्योंकि इसका रीज़न है, अगर दोस्तों ये हमारे ट्रांजिस्टर शॉर्ट होते हैं ना, जो आईसी से वोल्टेज जाती है इसको ऑन कराने के लिए, उस पर डायरेक्ट हमारे दोस्तों जो मेन सप्लाई आती है ना पावर वाली, वो वापसी चली जाती है और आईसी को ख़राब कर देती है, बैक वोल्टेज मार देती है, जिसे कहना बैक वोल्टेज। तो उस कंडीशन में क्या है, आईसी हमारी शॉर्ट हो जाती है और कंपोनेंट ख़राब कर देती है। तो वहाँ पे दोस्तों आईसी हमारी रिप्लेस करनी पड़ती है। अब हमने यहाँ पे जिनर डायोड ले लिया, उसको वापसी लगा रहे हैं। ऐसी नया लिया है, पुराना मतलब रखा हुआ था लैग कटी हुई। तो 48 जो जिनर डायोड हमने यहाँ पे लगा दिया है। तो ये 4-5 सामान थे, इसमें टेस्ट करने में समय लगा, चेक करा, आपको बताया, वीडियो में बनाई, वरना दोस्तों हम तो 10-5 मिनट में से रिपेयर करके एकदम कर देते, लेकिन आपको भी सिखाना होता है। तो फाइनली दोस्तों इसमें सारे कंपोनेंट जो ख़राब थे हमने बदल दिए हैं। अब ज़रा इसको टेस्ट करेंगे। अब टेस्ट से पहले दोस्तों मैं इसमें आईसी, दोनों आईसी नहीं लगाऊंगा। पहले यहाँ पे एक आईसी लगी हुई है सबसे पहले, जो प्रीसेट की तरफ है, जिसका नंबर है दोस्तों 4049 नंबर होता है, क्योंकि दोस्तों ये होती है हमारी ड्राइव आईसी सारी। 4049 फर्स्ट है हमारी CD 4049, ठीक है, जो कि दोस्तों प्रीसेट की तरफ लगी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे दूसरी आईसी होती है दोस्तों हमारी IR 2110, ठीक है। मैं बता रहा हूँ ये नंबर आपको, जिससे कि आपको याद रहे, ये आईसी का नंबर है। जो बल्ब की तरफ रहेगा याद रखना IR 2110 है, और प्रीसेट की तरफ जो रहेगा 4049 आईसी है, ये आईसी है। तो ये सारी ही दोस्तों प्रीएम बोर्ड में यूज़ होती हैं, जो सॉरी ड्राइवर सेक्शन में यूज़ होती हैं, जो हमारे ये इसमें लगते हैं क्लास D में, क्योंकि ये हमारी मॉसफेट को ट्रिगर कराने के लिए होती हैं। और ट्रिगर से पहले हमारे जो ट्रांजिस्टर पे पल्स आती है वो यही आईसी काम करती हैं। तो यहाँ पे फाइनली 2 आईसी हमारी ये ख़राब थी, हमने रिप्लेस कर दी। छोटी आईसी ख़राब नहीं होती, क्योंकि वे यहाँ पे दोस्तों इन्वर्टिंग और नॉन इन्वर्टिंग सिग्नल के लिए है सिर्फ। तो हमने यहाँ पे दोस्तों पहले 12 वोल्ट की सप्लाई दी, 0-12 की, जो कि सप्लाई रिले के लिए है, क्योंकि प्रोटेक्शन मोड में वही जाएगा, वही बताएगा कि प्रोटेक्शन क्या आ रहा है, हमारा क्लियर है या प्रोटेक्शन मोड में है, प्रोटेक्ट मोड में है। तो अब यहाँ पे हमारी 0-12 हो गई नॉर्मल, जो कि दोस्तों प्लस और माइनस है ये, ठीक है। यहाँ पे 0-12 हो गई। और अब हम दोस्तों इसे ऑन करा के देखते हैं पहले ऐसे ही। ऐसे तो ये ग्रीन पे लाइट आ जाता है, लेकिन जब सप्लाई देते हैं चलते चलते में, जब भी ग्रीन ही रहनी चाहिए, रेड नहीं आनी चाहिए, क्योंकि जब वहाँ में वोल्टेज चली जाती हैं। तो अब हम दोस्तों इसको सेट को ऑन करते हैं। तो जैसे हम सेट को ऑन कर रहे हैं तो अभी देखिए रेड लाइट है और हमारी यहाँ पे ग्रीन हो जाएगी रिले के पास। तो ग्रीन हो गई और ऊपर भी ग्रीन है।
अब इसमें हम जो सप्लाई देंगे 50-0-50 या 55-0-55 जो भी है, आईसी गर्म नहीं हो रही है बिल्कुल भी। तो अब देखिए चलती लाइन में सप्लाई दे रहे हैं, तो पहले आपको प्लस कनेक्ट करना है VCC प्लस, और फिर VCC माइनस, पहले ग्राउंड नहीं। तो ये देखिए VCC माइनस भी कर दिया, और ये भाई देख सकते हैं यहाँ पे ग्राउंड भी हो गया, और हमारा दोस्तों ग्रीन लाइट बिल्कुल कंटिन्यू जल रही है। अब कोई प्रोटेक्शन मोड में नहीं है, प्रोटेक्ट नहीं है हमारा बोर्ड। अब आपको दोस्तों स्पीकर भी चला के दिखा देते हैं, चलिए। तो ये हमारा आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे जो प्रोटेक्शन है वो क्लियर इसकी लिकड़ गया है, जो इसमें प्रोटेक्ट हो रहा था बोर्ड वो हमारा लिकड़ गया है, प्रोटेक्शन मोड में नहीं है। तो ये हमने स्पीकर लिया, अब इसको स्पीकर के आउटपुट पे लगाते हैं। तो यहाँ पे स्पीकर का प्लस और ग्राउंड लिखा हुआ है, यहाँ पे स्पीकर का माइनस, सॉरी कैमरा हिल गया था, ये स्पीकर का माइनस। अब थोड़ी सी ऑडियो पे हाथ लगा के देखते हैं, जो कोने पे ऑडियो दी हुई है, ध्यान से सुनना दोस्तों। मैं कैमरे को हाथ में ले लेता हूँ, ये देखिए, आप देखिए, ये देखिए, थोड़ा सा आपको दिखाई दे रहा हूँ क्योंकि मैं हाइड्रोलिक चेयर पे बैठा हुआ हूँ और कुर्सी पे, जिससे कि ज़्यादा अर्थिंग ना हो। देखिए परफेक्टली काम कर रहा है, ये देखिए सिग्नल आ रहा है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। नीली लाइट जो जलती है हमारी सिग्नल की वो भी जल रही है, ठीक है ना। बोर्ड बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। आपको फुल पंच से पे दिखाता हूँ, जरा मैं नीचे उतरता हूँ, चेयर से नीचे उतरता हूँ, अब आपको दिखाता हूँ। मैं चेयर से नीचे उतर चुका हूँ, मैं अब आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि इसका कैसा आउटपुट आ रहा है। देखिए, ये देखिए फुल आउटपुट एकदम मस्त है। तो दोस्तों इसमें आईसी डली हैं, कुछ ट्रांजिस्टर डले हैं, और हमारे दोस्तों मेहनत हुई है काफ़ी ज़्यादा, और हमारा बोर्ड क्लियर है, ओके हो चुका है। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल पे बने। थैंक यू सब।